Good morning to all my students. Today is our English class and we will learn today sound of O. Our topic is sound of O. आज हम O sound के वर्ड्स की रीडिंग करते हैं. आपको O sound को कैसे बोलना है? O. O जैसे ओवन में आप अपना माउथ ओपन करते हैं, जब आप ओवल शेप बनाते हैं, आपने देखा है ना ओवल शेप की शेप कैसे होती है? O. इसी तरह से आपको अपना माउथ ओपन करना है. O. First word is C-O-W, cow. R-O-S-E, rose. B-R-O-O-M, broom. Look children, मैम ने यहाँ पर क्या बनाया है? कैपिटल कर्सिव. फर्स्ट लेटर इज कैपिटल कर्सिव. आपको क्या करना है? फर्स्ट लेटर कैपिटल कर्सिव ही लिखना है. नेक्स्ट इज S-P-O-O-N, स्पून. स्पून क्या होता है? जिससे आप खाते हैं दाल सब्जी घर में. N-O-S-E, nose. What is this? Nose. M-O-O-N, moon. moon कहाँ होता है बच्चों? स्काई में, रात को निकलता है moon. D-O-G, dog. T-O-W-N, town. B-O-A-T, boat. C-R-O-W, crow. इस तरह से आपने देखा है ना, ये O साउंड के वर्ड्स हैं. आपको इनकी रीडिंग करनी है करके, है ना. और जो मैम ने ये वर्ड्स लिखे हैं, इन वर्ड्स को आपको नोटबुक पे भी लिखना है. अभी हम आपको आपकी बुक है, उस बुक पे से भी रीडिंग स्टार्ट कराते हैं. आपको अपनी दिस इज योर इंग्लिश बुक, स्टेप बाय स्टेप लेटर्स. ये आपकी इंग्लिश की बुक है. नाउ ओपन इट, पेज नंबर 33 एंड साउंड ऑफ वॉवल O. हम इसकी रीडिंग करेंगे स्टार्ट. COT, cot. DOT, dot. HOT, hot. JOG, jog. LOG, log. इस तरह से आपको इस पेज की और ये जो वर्ड्स हैं इन सब की आपको रीडिंग करनी है. ओके. और जो भी